बॉडी को पोस्टमार्टम के लिए भेजो। जी सर। यार इस चूतिया ईशान अली को सीआईडी किसने बना दिया? नहीं यार, इससे अच्छा तो मेन इन ब्लैक का डॉगी है ना, वो जासूसी अच्छा कर लेता है। इस डॉगी को मतलब कि ये ईशान अली को मालूम होना चाहिए कि सीआईडी जब भी डेड बॉडी को छूता है तो हाथ में ग्लव्स लगा के छूता है। और ये क्या है, ऐसा सायरन बजा रखा है जैसे कि दो देशों के बीच में युद्ध हो रहा हो।